इस वक्त आप देख सकते हैं कि एक दरख्त गिर गया है, पॉसिबली लाइटनिंग की वजह से, बिजली गिरने की वजह से, अभी थोड़ी देर पहले। तो ये बहुत काफ़ी बड़ा दरख्त था, तो होपफुली कोई कैजुअलिटी नहीं हुई है। लेकिन ये अभी ऐसा हुआ है कि एक दरख्त गिर गया, जो कि जिसकी वजह से ये सर्विस रोड ब्लॉक हो गया। ये देखें, आप देख सकते हैं, इतना बड़ा खैर दरख्त नहीं था, लेकिन इसकी वजह से पूरा सर्विस रोड ब्लॉक हो गया है। और ये गालिबन बिजली गिरने की वजह से ये दरख्त गिरा है।